वाह, ये देखो बच्चों कितना सारा खिलौना इस मिट्टी में छुपा हुआ है। ओ नो नो नो, ये देखो बच्चों ये क्या है? ये देखो, चलो चलो इस मिट्टी को हटाते हैं, देखते हैं कौन सा खिलौना है। चलो इस मिट्टी को हटा कर देखते हैं और बाहर निकलते हैं, रोड से ले चलेंगे, डैम को पार करेंगे। वाह, ये देखो, ये तो सीएनजी ऑटो रिक्शा है। चलो इसे ले चलते हैं, पार करते हैं। अरे वाह, ये देखो बच्चों, ये तो पार कर गया, बहुत बढ़िया। ये देखो बच्चों कितना सारा अभी भी खिलौना है ना। चलो बच्चों सबको एक एक करके निकालते हैं बाहर। वाह, ये देखो बच्चों ये क्या है? चलो चलो इस मिट्टी से बाहर निकालते हैं, देखते हैं कौन सा खिलौना है। वाह, ये तो एरोप्लेन लग रहा है बच्चों। वाह, ये देखो सच में एरोप्लेन है। चलो इस हल को इस पे बैठा देते हैं और ले चलते हैं, रैम को पार करते हैं। अरे वाह, ये देखो बच्चों, ये तो पार कर गया, बहुत बढ़िया। चलो बच्चों और भी खिलौने के बाहर निकालते हैं। ये देखो बच्चों ये क्या है? चलो चलो इस मिट्टी को हटाते हैं, देखते हैं कौन सा खिलौना इस मिट्टी में छुपा हुआ है। वाह, ये देखो बच्चों बत्तख और खरगोश भी है। वाह, ये देखो ट्रैक्टर गाड़ी और इस पर हल्क भी बैठा हुआ है। हल्कमैन तुम ले चलो, रैम को पार करो। अरे वाह, ये देखो ये तो पार कर गया, बहुत बढ़िया। चलो बच्चों और भी खिलौने के निकालते हैं बाहर। ये देखो एक और खिलौना मिल गया बच्चों। चलो चलो इसे बाहर निकालते हैं। वाह, ये देखो रेड कलर की कुछ दिख रहा है बच्चों। ओहो, ये क्या है बच्चों? चलो दिखते हैं कि कौन सा खिलौना है। वाह, ये देखो ट्रेन गाड़ी। चलो बच्चों इसे ले चलते हैं, रोड से रैम को पार करते हैं, बहुत मजा आएगा। अरे वाह, ये देखो बच्चों, ये तो पार कर गया, बहुत बढ़िया। चलो बच्चों और भी खिलाने के निकालते हैं बाहर। ये देखो क्या है बच्चों? वाह, ये देखो डंपर गाड़ी। चलो इस मिट्टी को हटाते हैं, बाहर देखते हैं कौन सा जानवर है इस पे। वाह, ये देखो कितना सारा जानवर बैठा हुआ है बच्चों। चलो चलो इसे बाहर निकालते हैं। वाह, ये देखो डायनासोर। चलो इसे बाहर निकालते हैं, इसे खड़े कर देते हैं और इसको रखते हैं। वाह, ये देखो डायनासोर और गाय भी है। वाह, दो दो गाय है। ये देखो बच्चों, वाह ये देखो बेबी भी है और हाथी भी है। चलो सबको रख देते हैं इस पे, डंपर गाड़ी पे बैठा देते हैं, रोड से ले चलते हैं, रैम को पार करेंगे, बहुत मजा आने वाला है बच्चों। चलो ले चलते हैं। अरे वाह, ये देखो डंपर गाड़ी ने तो पार कर गया, बहुत बढ़िया। ये देखो बच्चों ये क्या है? ये देखो दो दो खिलौना इस मिट्टी में छुपा हुआ है। चलो बच्चों इसे बाहर निकालते हैं, देखते हैं कौन सा खिलौना है। वाह, ये देखो ट्रैक्टर गाड़ी। वाह, अभी कौन मिल गया? ये देखो जेसीबी गाड़ी। चलो इसे भी ले चलते हैं, रोड से रैम को पार करते हैं, बहुत मजा आने वाला है बच्चों।